जगन्नाथ सांग मैंने केमती अच्छा आशा करुँ भल थे आपण मानक पंडा ब्रदर्स चैनल को स्वागत करुच्ची। आज आसतु बुली जावा बन्या घेर जगह गुड़िक से अन्यतम बिलना। आज आमर धामनगर निर्वाचन मंडल M.L.A जे कि सूर्यवंशी सूरज पदार्पण कर बिलना पंचायत को देखा आज केमी कौन चलती मीडिया वाला को कौन पानी फानी तो दुनिया आगला कौन घटना कौन कौ कथा कौन कर आम गाँ आम केरलीय शासन तैयारी बेसी एफेक्ट 18टा वार्ड सब माने एफेक्ट बेसी एफेक्टा हूँ टीआरडी शासन केरलीय 100% अन्य ग्राम प्राय 80-90 70 इमिट एफेक्ट। अच्छा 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 बुझिपाल ये हूँ कथा। जलर सब चाष सब आशा ना चाष तो पड़ेगा पूरा तला भी पड़ेगला तला भी पड़ेगा सब पड़ेगा सब बेपार सब चलती कौन ये हम ये आमर चलती शुक्ला खाद्य पैकिंग जहाँकि चीनी चूड़ा बिस्किट इत्यादि रही जो मैंने बन्या घेर रही से साहाय्य करने पैकिंग चली आमर सूर्यवंशी सूरज आसी आपण मानक देखेबी से पानी घेरारे बुली सब तदारख कर जहाँ किसी बाकी रही जाता देखु कुनी दीदी गाड़ी रे भी लदा चली बहुत समय धरी से माने भी बहुत कष्ट करी चली आपण देखिपे जो मैंने बन्या घेर रही से केमिति शुक्ला खाद्य पहुँचब आउ केमिति से भल रे से चिंता करी से माने नहीं चली बहुत खाद्य पुड़िया आउ एवं बांटिबा पई व्यवस्था मध्य करिसंती। देखिए आमर सूर्यवंशी सूरज इति पूर्व कहूली आपण मानक जे कि बन्या परिदर्शन करने पई आछंती आपण माने देखि परुथिबे बन्यार भयावह दृश्य से मध्य खातिर न करी से बन्या को आड़े लोकंकर सेवा करने पई आगे आछंती देखुचंती केमिति रही कौन कौन जगह आउ केउ परिस्थिति रे लोक रहिसंती से भी तदारख करछंती। कंट्रोल रूम हाँ ये आम कंट्रोल रूम बड़ अच्छे फोटो खोलिक दे देवे
ଏପଟେ ଛାଡ଼ିକି ଆମ କାମ